ये चिड़िया खाने के लिए भी आइंस्टीन जैसा दिमाग लगाती है। और क्या दिमाग लगाती है यार, जानकर आपका दिमाग हिल जाएगा। दरअसल जब बारिश होती है तो जमीन में छिपे वर्म्स बारिश की बूंदों की जमीन पर गिरने से होने वाली वाइब्रेशन को सुनकर जल्दी से ऊपर आ जाते हैं। और ये बात सीगल नामक इस चिड़िया को पता चल गई। इसीलिए ये वर्म्स को बेवकूफ बनाने के लिए जमीन पर डांस करती है और अपने पैरों से वैसी ही वाइब्रेशन क्रिएट करती है जैसी बारिश आने पर होती है, जिससे वर्म्स को लगता है कि अब मोहब्बत बरसेगी क्योंकि सावन आया है। लेकिन ऊपर जाकर पता चलता है कि ये तो मरने का वक्त आया है।